नमस्कार, मैं डॉक्टर राजेश सरीन, आई एम इन प्राइवेट प्रैक्टिस। आज हम बात करेंगे खांसी और ज़ुकाम की। आप लोगों ने देखा होगा कि आजकल पोल्यूशन का ज़माना है, पोल्यूशन का इंडेक्स बढ़ता जा रहा है और स्पेशली जो बड़े शहर हैं वो तो इसकी चपेट में आ गए हैं। पोल्यूशन के कारण, सीजनल वेरिएशन के कारण खांसी और ज़ुकाम के केसेस भी बढ़ते हैं। खांसी को किसी तरह की भी हो, इसको लाइटली नहीं रहना चाहिए। है तो ये छोटी सी चीज़, पर आपने बड़ी बार देखा होगा कि इससे बड़े मैन आवर्स वेस्ट होते हैं, जैसे स्कूल से छुट्टी, ऑफिस से छुट्टी, काम से छुट्टी, सो दैट वेस्ट योर मैन आवर्स। खांसी के लिए बाज़ार में बड़ी तरह के कफ सिरप अवेलेबल है, पर हमको कफ सिरप चाहिए जो इफ़ेक्टिव भी हो, जिसके साइड इफ़ेक्ट्स भी ना हो। आपने बड़ी बार सुना होगा शास्त्रों में एक बड़ी चीज़ों का उल्लेख है, जैसे कुटकी, तुलसी, पिपली, सोमलता, यष्टि मधु। ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि कुदरती तरीके से खांसी को और ब्रोंकाई की इन्फ्लेमेशन को ठीक करती हैं। तो जो आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स हैं, ये इन्होंने लॉन्च किया है हर्बल प्रेपरेशन बाय सेफ शॉप। इसमें ये सारी चीज़ें शामिल की हैं। हमको वो कफ सिरप चाहिए जिससे नींद ना आए। बड़ी बार एलोपैथिक जो कफ सिरप हम यूज़ करते हैं उनसे नींद आती है। आयुर्वेदिक कफ सिरप से ऐसी कोई समस्या नहीं है। इट हैज़ ए गुड टेस्ट, इफेक्टिव एंड विदाउट साइड इफ़ेक्ट्स। अब हम बात करेंगे लिवर की डिजीज़ की। लिवर बड़ी कंडीशंस में बीमारी से ग्रस्त हो जाता है, जैसे किसी भी तरह के पीलिया में, वायरल हेपेटाइटिस से, फैटी लिवर से, अल्कोहलिक फैटी लिवर या नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर से, या एज ए पार्ट ऑफ मेटाबॉलिक सिंड्रोम। लिवर की बीमारियों के लिए एक ऐसी प्रेपरेशन चाहिए जो इसके लिए सेफ हो, क्योंकि पहले ही लिवर तंग है, और उसके साइड इफ़ेक्ट्स ना हो। सेफ शॉप वाले एक हर्बल प्रेपरेशन लेके आए जो कि लिवर की बीमारियों में काफ़ी कारगर है। इसमें डाली गई चीज़ों में नागर मोथा, हरड़, बेड़ा, आंवला, सौंफ, काली मिर्च, पुनर्वा जैसी चीज़ें को शामिल किया गया है। ये सारी का मिश्रण लिवर की काफ़ी बीमारियों से उबरने में मदद करता है, उसकी सेल्स की रीजनरेशन और स्टिमुलेशन में कारगर है।